हेलो दोस्तों, आपका बिग इंडियन सेल चैनल में स्वागत है। आज के अपने टॉपिक पर बात करने से पहले निवेदन है कि वीडियो पूरा देखें और वीडियो में बताई गई जरूरी जानकारी नोट कर ले। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी क्लिक करें और कमेंट करके अपना फीडबैक भी देवे। चलिए बात करते हैं आज के अपने टॉपिक पर। आज का टॉपिक है चित्रकवृत्त की अवलेह। चित्रकवृत्त की कफलिकारों की एक बहुत ही शानदार और उपयोगी औषधि है जो महिलाएं व पुरुष दोनों के लिए फायदेमंद होती है। यह सेहत के लिए एक बेहतरीन उत्पाद है। तो आइए जानते हैं चित्रकवृत्त की अवलेह के बारे में। चित्रकवृत्त की अवलेह को चित्रक क्वाथ, आंवला जूस, गुड्डूची क्वाथ, दशमूल क्वाथ, गुड़, छोटी हरड़ का चूर्ण, सौंठ, पीपर, काली मिर्च, दालचीनी, इलायची, तेजपात, यवक्षार, शहद आदि से मिलाकर विधि पूर्वक बनाया जाता है। उपयोग यह क्षय रोग, कास रोग, पीनस रोग, कृमि रोग, गुल्म रोग, उदावर्त, अर्श, श्वास आदि रोगों को दूर करती है। यह नाक के रोगों, बार बार होने वाले जुकाम, खांसी, अस्थमा की उत्तम दवा है। यह पुराने एवं बिगड़े हुए खांसी जुकाम को भी पूरी तरह ठीक करता है। चित्रकवृत्त की को सेवन करने की विधि। चित्रकवृत्त की अवलेह को 2 चम्मच दिन में 2 बार सुबह और शाम को सेवन करना है। दूध के साथ खाना खाने से पहले। चित्रकवृत्त कमाल है आयुर्वेद का। जिनको जुकाम, खांसी, नजला आदि शिकायत हो उनको इसका सेवन जरूर करना चाहिए। रिजल्ट देखकर आप चौंक जाएंगे। दोस्तों, चित्रकवृत्त की अवलेह बहुत सी ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स जैसे अमेज़न, कैमधेनु लैबोरेटरीज आदि साइट्स पर मिलते हैं। आपकी सुविधा के लिए हमने चित्रकवृत्त की अवलेह प्रोडक्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में लिख दिए हैं ताकि आपको बेस्ट क्वालिटी की चित्रकवृत्त की अवलेह बिना किसी प्रॉब्लम के घर बैठे मिल जाए और आपको इधर उधर भटकना नहीं पड़े। आप इन लिंक्स पर क्लिक करके इन प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। वैसे ऑनलाइन शॉपिंग से पैसे और समय दोनों की बचत होती है। किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे हेल्पलाइन नंबर 0141237288 7 पर सोमवार से शनिवार दिन के 11 बजे से 6 बजे तक फोन कर सकते हैं। दोस्तों, आशा है कि आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें। अपने मित्रों और रिश्तेदारों को भी ये वीडियो जरूर शेयर करें ताकि वो भी इसका लाभ ले सके। बिग इंडियन सेल चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को क्लिक करें। इससे आपके पास हमारे वीडियो बिना देरी के पहुंचते रहेंगे। बिग इंडियन सेल चैनल पर आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, उनको भी देखिएगा। हो सकता हो उनमें से कोई आपके काम का हो। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आप सदैव मुस्कुराते रहे, खुश रहे, मस्त रहे, इसी कामना के साथ नमस्कार, जय हिंद। हेलो दोस्तों।